फतेहपुर के हाड़ा चौक पर बुधवार को स्वास्थ्य विभाग के सौजन्य से सरस्वती स्वर संगम के कलाकारों ने टीबी लक्षण व बचाव के बारे में लोगों को गीतों व नुक्कड़ नाटक के माध्यम से अवगत करवाया। इस मौके पर कलाकारों ने बताया कि अगर एक सप्ताह या इससे ज्यादा समय तक खांसी रहे तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पहुंचकर जांच करवानी चाहिए, ताकि समय रहते सही उपचार मिलने से टीबी जैसी बीमारी से पूरी तरह निजात मिल सके। कजो बोला दिलों में